Hello guys and welcome back to Let's Football Live. I say welcome back because it's been quite an eventful week, hasn't it? Rohan Sharma joined us, Parth Jindal, the director and owner of Bengaluru FC joined us, Pritham Kotal, the India and ATK Mohan Bagan right back joined us as well. And now it's time for another defender. So my guest today is Mumbai City FC and Indian football defender Sarthak Gului. I'll get him on in just a moment as I wait for you guys to log into this coverage. Thank you very much, as always, for sending your questions and all the feedback and of course, your waves and all the yellow hearts that come along with it. Hello, Mr. Zero. The Veds, hello. Rahul, hi. Yeah, really excited about the prospect of Sarthak, you know, because you talk about the future of Indian football and you're looking at shoring up that defense, and Sarthak certainly has made all the right noises. Mumbai City FC, hello. Gaurav, hi. Okay, I'm not going to keep Sarthak waiting for too long, so I've got enough now, so any moment now. Mira bhai, Sarthak Gului, how are you? Hello, bhai. How are you? I believe there's a power cut in Kolkata, so you're struggling with the light a little bit. Yes, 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 bhai. Sorry for this. Idhar bahut barish ho raha hai, toh electricity nahi hai. Toh isliye thoda problem hai. Koi baat nahi. Lekin light hai. I'm going to hope that your internet connection is good enough, which looks like it is. So that's perfect. And the Superman T-shirt is doing you a lot of good as well. Thank you, bhai. Acha, so since you are in Kolkata, I've got to ask you, because you know it can't be easy. One, there's a lockdown, plus you know you're spending your time away from the game so much. How have you been spending all that time, Sarthak? Aap kar kya rahe ho? How are you spending it? अभी तो फैमिली के साथ ज्यादा टाइम स्पेंड कर रहा हूँ, क्योंकि इधर हर मतलब पूरा इंडिया पूरा हर जगह पे कोविड-19 के लिए थोड़ा प्रॉब्लम है, लॉकडाउन, उसके बाद सभी स्ट्रगल कर रहे हैं अपने लाइफ के साथ बहुत ही ज्यादा. तो अभी मैं जितना मतलब कर सकता हूँ प्रैक्टिस कर रहा हूँ खुद को फिट रखने के लिए, और फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहा हूँ, क्योंकि ये इतना टाइम हम लोग को मिलता नहीं है. ज्यादातर हम लोग बाहर ही रहते हैं फुटबॉल के लिए, जो भी है, तो उसके लिए तो जितना चाहूं मैं फैमिली के साथ टाइम स्पेंड की कोशिश कर रहा हूँ, मम्मी पापा के साथ. Nice. Mumbai City FC are saying that S on your T-shirt stands for Sarthak and not for Superman. Yeah, I think yeah. It means both. Yeah, this is for Sarthak. Actually, I'm a very big superhero fan. Not Superman, but I like superhero characters. So that's the thing. Nice, yeah. And I wish you continue to put in superhero performances for Mumbai City FC and for Indian football in the future, Sarthak. That is my wish for you, and I'm sure the fans on this are wishing you exactly that as well. But I'm going to jump straight to the first question, which came in from Om Mundada, who asked, how do you get the most out of your individual training? You said you're training a lot on your, you know, in your individual capacity. आप कैसे करते हो? Is there a gym nearby that you go to, या फिर सब घर पे हो रहा है? हाँ, एक इधर एक भैया है, मतलब मेरा पहचान का है, तो वो फिजिकल ट्रेनर है, वो मेरे साथ जान पहचान है, तो मैं उनके पास जाता हूँ पर्सनल ट्रेनिंग के लिए. और बाकी जो है मेरा क्लब मुंबई सिटी एफसी, वो लोग का जो फिजिकल ट्रेनर है या अपना मतलब फिजियो है अभी, yeah. तो वो लोग सेंड करते हैं सेशन हम लोग के लिए, कि हम लोग को मतलब हेल्प मिले, हम लोग घर पे ही कर सके आप खुद को फिट रखने के लिए. तो वैसे ही चल रहा है, और सामने जिम है, जिम भी है मेरे घर के सामने, तो मैं थोड़ा रिक्वेस्ट करके हम मेरे लिए वो लोग यूज करने के लिए थोड़ा वो दिया है, फ्री दिया है कि मैं यूज कर सकूं, क्योंकि कोविड right. के लिए सभी लॉकडाउन है, कोई बाहर का तो कर नहीं सकता. ब्रदर, आप जिम में ही नहीं, आप वहां पे भी पसीना बहा रहे हो, बिकॉज़ आई कैन सी द फैन हैज स्टॉप वर्किंग बिकॉज़ ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी, सो इट्स नॉट गोइंग टू बी इजी. But thank you so much for doing this, yeah. Despite the problem in Kolkata, it means a lot. Thank you. Yeah, it's okay, bhai. No problem. Schedule hai to karna padega. Kuch bhi ho. Thank you. Sabhi wait kar rahe.
हाँ मेरे लिए सभी इसके लिए सभी वेट कर रहे, तो उन लोगों को भी वेट करके रखना ज्यादा ये अच्छा बात नहीं है। नहीं, दैट्स रियली काइंड ऑफ यू. ओके, नाउ आई नो दैट यू हैड अ नी इंजरी दैट कट शॉर्ट योर सीजन सार्थक, एंड यू बीन रिकवरिंग फ्रॉम इट. आई वांटेड टू नो, आई मीन देयर वाजंट अ क्वेश्चन अबाउट इट, बट आई वांटेड टू नो पर्सनली एज वेल, हाउ डिफिकल्ट वाज इट मेंटली फॉर यू? बिकॉज एक तो आपका सीजन अच्छा जा रहा था, एंड सडनली इन द मिडल ऑफ दैट यू हैड दिस इंजरी एंड देन द सर्जरी एंड देन रिकवरी इन मुंबई. थोड़ा उसके बारे में मुझे बताइए, हाउ हैव यू मैनेज टू कोप विद दिस? हाँ ये मेरे लिए हार्ट ब्रेकिंग था बहुत। मेरा सीज़न तब तक हैदराबाद में आज तक मैं खेला, तब तक अच्छा जा रहा था सीज़न, और सडनली ये अनएक्सपेक्टेड था मेरे लिए भी, प्रैक्टिस सेशन में इंजर्ड हो जाना। और वो टाइम में मुझे याद है, वो टाइम में टीम को सबसे ज़्यादा मेरा ज़रूरत था, क्योंकि हम लोग का मतलब सेंटर बैक नहीं था कार्ड प्रॉब्लम के लिए। तो वो टाइम पे मेरा इंजरी हो गया, और रिकवरी कर रहा हूँ अभी तक, मतलब अभी तक रिकवर्ड हूँ, वेल रिकवर्ड तभी से, थैंक्स टू ऑल द स्टाफ्स देयर इन मुंबई, फिजियोस, ऑफिशियल्स, जो भी है, सब बहुत ज्यादा सपोर्टिव थे, मेरे मम्मी पापा सभी। और हाँ मेंटली तो ऑब्वियसली थोड़ा मतलब टफ होता है, एक इतना अच्छा सीजन हर मैच आप खेल रहे हो। ऐसा नहीं है कि इंजरी ये पार्ट ऑफ गेम है, लेकिन वो लेके ही चलना है। फुटबॉल खेलोगे तो इंजरी होगा ही, वो सब सोच के तो नहीं जा सकते, लेकिन फिर भी वो एक सीजन के बीच में होना, लेकिन कुछ कर नहीं सकते उसके साथ, तो हम अभी हो गए, उससे कैसे हम लोग जल्दी रिकवर करके ग्राउंड में आ सकता हूँ, तो वही कोशिश कर रहा हूँ। और अभी प्रैक्टिस स्टार्ट किया है, ग्राउंड भी थोड़ा थोड़ा कर रहा हूँ जितना हो सके, तो यही चल रहा है। और सभी के लिए, मेरे लिए नहीं, कोई भी फुटबॉलर के लिए, आई होप किसी को इंजरी ना हो। एक कोई भी प्लेयर के लिए एक इंजरी बहुत मतलब बैक स्टेप है, बहुत पीछे चला जाता है, तो उधर से फिर वापस आना, जब आप जिधर थे इस वो, मॉडल हाँ वो थोड़ा टफ होता है, लेकिन आई होप कि सबके साथ ही ऐसा कोई ना कोई होता है जो हमेशा सपोर्ट करता है थ्रू आउट दिस जर्नी, जो इंजरी से लेके आपको फिर से वापस ग्राउंड में आने तक। एब्सोल्युटली. और आई कैन सी अ लॉट ऑफ ग्रीन एंड मरून हार्ट्स एज वेल. कांग्रेचुलेशंस वंस अगेन टू एटीके मोहन बगान, हु फैंस हैव जॉइंड अस ऑफ यस कोर्स. यस Love to see the new jersey and the new logo. You have a Mohan Bagan connection as well. You can wish some of those fans. यस आई वांट टू विश अ सक्सेसफुल जर्नी ऑनवर्ड्स फॉर एवरीबॉडी, ऑल दोज मोहन बगान सपोर्टर्स, आई नो देम वेरी वेल, आई हैव बीन पार्ट ऑफ द क्लब फॉर 2 ईयर्स, और मैं उधर खेला हूँ 2 साल के लिए, मुझे पता है ये वो इमोशन और वो पैशन फुटबॉल के लिए कैसा है, और कलकत्ता फुटबॉल के लिए, इंडियन फुटबॉल के लिए बहुत बड़ी बात है ये। आई होप प्लेइंग इट विल बी फन प्लेइंग अगेंस्ट देम, एंड आई एम वेरी एक्साइटेड कमिंग बैक टू कलकत्ता। आई डोंट नो इस साल क्या होगा, जो सिचुएशन है अभी तक पता नहीं क्या होगा, लेकिन कमिंग बैक टू कोलकाता वेयर आई बिलोंग एंड प्लेइंग अगेंस्ट मोहन बगान माई फॉर्मर क्लब एंड आई बिगेस्ट नेशनल क्लब ऑफ इंडिया, इट विल बी बिग ऑनर, एटीके मोहन बगान, द बोथ आर द चैंपियंस, That's या एंड द मर्जिंग right. टीम विल बी ए डिफिकल्ट वन, आई होप सो। I'm sure. I mean, now the no team has been able to successfully defend an ISL title. So, हो सकता है कि इस बार जो है with Mohan Bagan joining hands with ATK, things could be different. You never know. But of course, you're the Mumbai City man. You Yeah, no, would be rallying for I Mumbai am City looking. FC. Yeah, I am looking forward to lift the cup with Mumbai City FC. Yeah, that's it. That's it. Okay, now so you talked about Kolkata Sarthak, and Kolkata se hi related mera agla sawal tha, which came from Soumya M57, Okay. who wanted to know at what age did you start playing football? Now I know that you're almost realizing you're living your father's dream in so many ways, who was also playing for Eastern Railways back in the day, Calcutta Football League mein wo khelte the. And what I read was he also had a knee injury, which cut short his dreams, his aspirations, and his career. जी How much of an impact has your father had in the way आपका करियर गया है? फर्स्ट ऑफ ऑल हेलो सौम्या, एंड हाँ मेरे जो जो भी फुटबॉल स्टार्ट किया मेरे पापा के लिए,
जितना भी मैं अभी तक खेला हूँ सब हमेशा सपोर्टिव रहे, और उनका भी ड्रीम था, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, जो कोई भी इंटरव्यू हो वो मेरे लिए बहुत बड़ा इंस्पिरेशन रहा है, मेरे पापा। और मैंने पहला स्टार्ट किया था पापा के साथ ही, मैं छोटा था तभी, फुटबॉल ऐसा खेलता भी नहीं था, छोटा था एकदम बच्चा, पापा तभी भी खेलते थे मुझे याद है, लास्ट लास्ट में ऐसे ही सामने के ग्राउंड में दोस्तों के साथ तब कभी खेलने जाते थे पापा, मैं भी जाता था साथ में, तो ऐसे ही मैं बॉल मारता था ऐसे ही, तभी उसके बाद ऐसे ही फुटबॉल के साथ प्यार हो गया, खेलना अच्छा लगने लगा। फिर पापा ने मेरे लिए इधर मेरे घर के सामने एक ग्राउंड बनाया, मतलब एक ग्राउंड था पापा ने बनाया, पापा और हम और लोकल जो लड़के लोग हैं, एक कोचिंग कैंप था पापा का खुद का, और वो मोस्टली मेरे लिए था कि मैं प्रैक्टिस कर सकूं, और पापा का ड्रीम भी था एक कोचिंग कैंप खोलने का, कि पापा इधर का जो भी बच्चे लोग हैं लोकल लड़के लोग उन लोगों को सपोर्ट कर सके, वो लोग फुटबॉल खेलने के लिए उन लोगों को, मतलब फुटबॉल खेलने के लोगों को क्या बोलूं मैं, मोटिवेट कर सके, इनकरेज, हाँ राइट हेल्प कर सके, मोटिवेट कर सके, तो उसके लिए राइट इधर मेरे घर के सामने ही है एक ग्राउंड खोला था, अभी तो है नहीं वो ग्राउंड, लेकिन पहले था, मैं उधर ही फर्स्ट स्टार्ट किया, उसके बाद धीरे धीरे, और जब तक अभी भी पापा हेल्प करते रहते, क्योंकि वो भी एक डिफेंडर थे, और उसके उनके लिए ही मैं सेंटर बैक खेलता, मतलब उन्होंने बोला था सेंटर बैक खेलो तो मैं भी हेल्प कर सकता हूँ तुम्हें, क्योंकि राइट बचपन में सभी खेलना चाहता है स्ट्राइकर, मैं भी था ऐसे ही, अब मैं भी स्ट्राइकर खेलूंगा, गोल मारूंगा, उन लोगों को सभी देखते हैं, उन लोगों का फोटो सबसे ज्यादा आता है, तो वो लोग गोल मारते हैं हमेशा, तो हाँ मैं भी ऐसा गोल मार के फेमस हो जाऊंगा, तो बचपन से ही था, हाँ मैं भी स्टार्ट किया फॉरवर्ड में बचपन में, फिर एक तो ऐसे ही छोटा तभी अंडर 8 टूर्नामेंट होता था कलकत्ता में बहुत सारा, तो तभी उधर ही मैं फर्स्ट खेला, जब एक मेरा टीम था बाली करके, मेरा जो लोकलिटी है उधर, तो उधर साइड बैक नहीं था, तो उधर का कोच आके बोला तब तक तू लंबा भी है अच्छा है तो साइड बैक खेल, साइड बैक मैं कभी खेला नहीं, फिर ठीक है चलो मैं खेल लेता हूँ साइड बैक भी, तो उधर से पहले मैंने साइड बैक खेला, राइट बैक कुछ टूर्नामेंट है, छोटा टूर्नामेंट होता है अंडर 8, तो उधर साइड बैक खेला, तो उसके बाद से मैं फिर और एक जगह पे नेक्स्ट कुछ टूर्नामेंट के बाद उधर स्टॉपर नहीं था, तो और स्टॉपर नहीं था तो वो लोग बोला तू लंबा है तू स्टॉपर खेल, चल तू स्टॉपर ही खेल, तो लंबा भी है हाइट चौड़ा है, तो मैं ठीक है, और पापा हमेशा मेरे साथ जाते थे कहीं भी, कलकत्ता में कहीं भी टूर्नामेंट हो पापा जाएंगे, मैं कोई भी मतलब एकेडमी के लिए जो भी खेलूं, और अभी जो मैं एकेडमी के साथ हूँ, मतलब मैं बच और हो गए उधर मेरा 10 साल हो गए, 10 से ज्यादा साल हो गया, मैं एक उत्तरपरा फुटबॉल एकेडमी है, तो पापा जाते हैं हमेशा उधर भी, पापा सपोर्टर के हिसाब से ही देखते हैं, लेकिन मुझे याद है तो कोई भी गलती करो तो पापा बाहर से चिल्लाते हैं, कहीं पे भी हो मैं गेम के अंदर, अरे किधर से आया, अब सो ही इज योर बिगेस्ट क्रिटिक, और उन्हीं के साथ यस जो है यस आप सारे मैचेस अपने वापस घुट के देखते हो, एंड आई बिलीव यू गाइस डोंट ईट डिनर टिल ही इज एनालाइज्ड योर एंटायर परफॉर्मेंस एंड टोल्ड यू कि यार सार्थक अब ये दोबारा मत कर, इज दैट राइट? यस यस और बोलो क्या होता है कि मतलब मैं मेरा हर मैच के बाद मैं उनको ही फोन करता हूँ, हर मैच के बाद राइट आफ्टर द मैच सब खत्म हो जाए मैं कॉल करता हूँ, तो पापा मुझे बोलते तेरा ये गलती हुआ, अच्छा बोलते नहीं है तो गलती हुआ ये तो बस वही ये गलती हुआ, उसके बाद पूरा एनालाइज करेंगे मेरा गेम, मुझे भी याद नहीं राइट रहेगा लेकिन उनको याद रहता है मैं कौन सा मिनट में कौन सा क्या क्या गलती किया, उसके लिए मुझे डांट भी पड़ता है, फिर उसके बाद हाँ ठीक है चलो हो गया, अभी नेक्स्ट मैच में अच्छा खेल बस आई थिंक यू नीड टू रिमाइंड हिम दैट यू गॉट 2 गोल्स एंड 5 असिस्ट इन 40 गेम्स इन द हीरो इंडियन सुपर लीग, सो यू यू नीड टू टेल हिम कि ऐसा नहीं है, सेंटर बैक भी गोल मारते हैं, एंड लुक एट मोर्टादा पाउल, लुक एट सेरेनो हु स्कोर्ड इन एन आईएसएल फाइनल, राहुल भेके स्कोर्ड इन एन आईएसएल फाइनल, यस यू नेवर नो यस इट कुड बी सार्थक गिलोय डूइंग एग्जैक्टली दैट फॉर मुंबई सिटी एफसी, लुकिंग लुकिंग या फॉरवर्ड टू दैट भाई, एग्जैक्टली और ज्यादा नाउ गोल मारना, योर ऑब्वियसली योर प्राइमरी जॉब इज एज अ डिफेंडर एंड दैट्स हाउ यू गॉट स्पॉटेड
मैंने पढ़ा था कि कैसे यू नो यू व्हेन यू वर प्लेइंग इन कोलकाता there was a Mir Iqbal Hussain trophy that you were taking part in as an under 16 player where you got Yes. spotted by the All India Football Federation technical director and that's how Yes. you got into the AIFF Elite Academy. That's how your journey started with Indian football as well. यस यस भाई, तो 2010 में मीर इकबाल हुसैन ट्रॉफी का ट्रायल होता था, मतलब बंगाल टीम के लिए। तो उधर मैं गया, मतलब बहुत लड़के थे, जैसे कि हर टीम कलकत्ता में फुटबॉल क्रेज, मतलब कोई भी जगह, कलकत्ता में तो कुछ ज्यादा ही है। मैं गया, देखा हर हर जगह पे लड़का ही लड़का है पूरा ग्राउंड में। वो मेरा फर्स्ट टाइम था, और कोई ऐसा बड़ा टीम के लिए, नेशनल्स के लिए, बंगाल के लिए फर्स्ट टाइम था। तो मैं गया, मैं देखा है बाप रे, इतना लड़का मेरा कैसे होगा, इतना लड़के में मुझे कैसे चूज करेंगे वो। तो मैं गया, ट्रायल दिया, सेंटर बैक खेला तो अच्छा लगा। तो वो उसके बाद मैं टीम में भी खेला बंगाल टीम के लिए, अंडर 15 मीर इकबाल हुसैन ट्रॉफी। उधर कॉलिन टोल सर थे टेक्निकल डायरेक्टर, तभी का दैट टाइम टेक्निकल डायरेक्टर थे पूरा नेशनल जूनियर टीम का। तो और भी ज्यादा और भी कोचेस थे जो सपोर्ट करने के लिए आते थे हर मैच में। तो जब टूर्नामेंट खत्म हुआ, तभी मुझे पता चला कि मैं सिलेक्ट हुआ हूँ। फर्स्ट 80 सिलेक्ट हुए थे पूरा में, पूरा टूर्नामेंट से। तो हम लोग गोवा में कैंप था, तो दैट्स हाउ इट्स ऑल स्टार्टेड विथ नेशनल टीम, अंडर 16 नेशनल टीम। फिर उधर जाके ट्रायल, फिर सिलेक्ट हुआ, ऐसे हम मैं अंडर 16। तभी अंडर 16 ऐसी नेशनल टीम्स होता था। एलिट एकेडमी, तो एलिट एकेडमी उसके बाद हुआ 2 साल के बाद, जब अंडर 19 में हुआ तब उसके बाद एलिट एकेडमी स्टार्ट हुआ। And then तो you ऐसे got ही picked by नेशनल the टीम Mumbai स्टार्ट। side as well. लेकिन ISL की journey आपकी पुणे के साथ शुरू हुई. You were not getting a lot of game time with Mohan Bagan, Sarthak. And then there was a phone call from I think Pratyum Reddy, and that's why you came to यस FC यस Pune City. Just tell us a little bit about how you came to ISL and how it was a very different experience to you compared to जो भी आपने पहले खेला था. हाँ, तो मैं आई लीग में था तभी, मुझे याद है कलकत्ता लीग चल रहा था मैं, और अंडर 23 टूर्नामेंट था, अंडर 23 इंडिया कतार में जो हुआ था 2017। तो उधर से मैं खेल के आया मोहन बगान में। तो मैं कलकत्ता लीग चल रहा था तो मैं खेला, उसके बाद मुझे कॉल आया, तो मुझे बोला कि उधर की तुझे पुणे सिटी से बुला रहा है। प्रद्युम सर से मेरा बात होता रहा, प्रद्युम पहले से ही जानते थे अंडर 16, तभी से मैं इतना अच्छा रिलेशन, मतलब पहले से लेकिन जानते थे, उसके बाद धीरे धीरे अच्छा रिलेशन होता गया। तो उसके बाद प्रद्युम सर ने कॉल किया कि पुणे सिटी में चाहिए, हम लोग तुम्हें चाह रहे हैं। हम लोग ने बात कर लिया मोहन बागान के साथ, और वो लोग भी रेडी है, क्योंकि मेरा तभी कॉन्ट्रैक्ट था मोहन बागान साथ, तो वो लोग ने भी, और मैं थैंकफुल हूँ कि मोहन बागान तभी मुझे लोन के लिए राजी हो गए। और मैं पुणे सिटी में गया, एक नया ही एक्सपीरियंस था मेरे लिए। कलकत्ता लीग खेल रहा था, उसके बाद मैं आई लीग में था, तभी भी टीम अच्छा था, लेकिन एक आईएसएल, तभी एक अलग ही एक्सपीरियंस था, नया नया माहौल और नया प्लेयर्स। प्लेयर्स कुछ कुछ नए थे लेकिन कोचेस सभी नया। पुणे सिटी एक अलग शहर है मेरे लिए, मैं कभी पहले गया नहीं। तो लेकिन मैं मोटिवेटेड था कि मुझे इधर जो चांस नहीं मिल रहा था, तो मैं हमेशा 100% दूंगा। जितना मैचेस मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था सच में कि फर्स्ट ईयर में मुझे इतना गेम्स मिलेंगे। मैं सोचा हाँ ठीक है, चलो आईएसएल है तो मेरा फर्स्ट टाइम, मैं जूनियर भी हूँ तो 5-6 गेम खेल लूंगा, कोई नहीं ठीक है। हाँ, तो वो फर्स्ट स्टार्ट के लिए ठीक है, चलेगा, एक स्टार्ट हो जाएगा, मैं धीरे धीरे फिर ऊपर जाऊंगा। लेकिन तभी प्रद्युम सर थे, रैंको सर थे, रैंको बोबोज, तो उन्होंने पसंद किया। मैं ऑलमोस्ट सभी मैच खेला, तभी भी मैं फर्स्ट दो, मैं 4 मैच नहीं खेला था शायद, तभी 2-3 मैच इंजरी के लिए, तभी भी छोटा सा इंजरी था मेरा। फर्स्ट मैच के बाद ही दिल्ली डायनामोस के साथ, मुझे याद है तभी। तो उसके बाद मैं मैच नहीं खेला, कलकत्ता और कोई मैच था, कलकत्ता मैच नहीं खेला शायद, तो फिर हाँ मुंबई होम था तभी, उसके नेक्स्ट मैच वो मैच नहीं खेला। फिर चेन्नई होम था, वो मैच में मैं लास्ट में मतलब रिजर्व से आया, सब्स्टिट्यूट होके आया, तो फिर मैं खेला। तो वो एक अच्छा एक्सपीरियंस था, नया एक्सपीरियंस था, मैं इतना एक्सपेक्ट नहीं किया लेकिन मुझे मिला।
मैं थैंकफुल हूँ उन लोगों के लिए, प्रद्युम सर जो भी है तभी मुझे स्पॉट किया था, और रैंकू सर तभी, वो फर्स्ट ईयर मुझे बहुत हेल्प किया, मैं जूनियर था लेकिन पुश किया उन्होंने मुझे, कभी भी खेला नहीं खेला लेकिन मुझे कंप्लीशन होने नहीं दिया कि हाँ चल अभी ठीक है, लेकिन पुश हमेशा पुश करते थे मुझे प्रैक्टिस ग्राउंड में, मुझे याद है रैंकू सर हम हमेशा मुझे पुश करते थे, खुश नहीं है वो कभी भी, तो No, वही and not just that, he also pushed the team into the semi-finals along with people like you. So it was a historic season for them in many ways. Lekin phir Pune se Sarthak, how did the move to Mumbai City FC, your current club, come about? मुंबई सिटी था। हाँ तो मैं पुणे सिटी में, तभी वो मेरा सेकेंड ईयर था तो मेरा कॉन्ट्रैक्ट भी खत्म हो रहा था पुणे सिटी के साथ, तो मुझे पता नहीं था क्या होगा, और आई थिंक पुणे सिटी के जो ओनर्स थे वो लोग भी श्योर नहीं थे, तो मेरे पास अपॉर्चुनिटी आया मुंबई मुंबई सिटी एफसी से, उन लोगों का ऑफिशियल्स मुझे कांटेक्ट किया, मतलब जो भी है मेरे साथ कांटेक्ट किया, तो वो लोग पहले से ही मेरे ऊपर ज्यादा ट्रस्ट दिखा रहे थे कि मुझे चाहिए, हम लोग को हमारी टीम में तुम्हारी जरूरत है, और कोच भी जो भी जॉर्ज सर थे तभी, जॉर्ज कोस्टा, तो मैं उन लोग का गेम देखा था, उनके अगेंस्ट खेला था, तो मुझे लगा कि हाँ वो मेरे लिए नेक्स्ट मतलब जगह हो सकता है जाने के लिए, जिधर मैं मेरा गेम के साथ भी थोड़ा शूट मतलब शूट करता है मेरा गेम, और उनका जो मेंटेलिटी है जैसे गेम खेलते हैं, तो फिर बाद में देखा जाएगा, तो वो लोग भी मुझे बहुत ज्यादा इंटरेस्ट दिखा रहे थे कि हम लोगों का जो फिलोसॉफी है तुम अच्छे से मतलब फिट होते हो तो इधर आओ, तो मैंने सोचा नहीं, मैंने सोचा कि हाँ मेरे लिए अच्छा है, और मुंबई जैसा शहर है आई होप कि एक इतना बड़ा शहर में मुझे एक नया स्टार्ट मिलेगा और नया होगा, तो लास्ट ईयर मेरा फर्स्ट ईयर था मुंबई सिटी के साथ, और एक्सेप्ट द इंजरी ऑल सब अच्छा गया, वो तो पार्ट ऑफ, मैं वो उसके लिए सोचता भी नहीं, अभी वापस आने के सोच रहा हूँ, वो तो मैं भूल भी गया, तो Nice. बहुत अच्छा, हाँ तो बहुत अच्छा सीजन गया है मुंबई सिटी के साथ, और जब मैं पहला गया मुंबई सिटी में वो लोग बहुत अच्छे से वेलकम किया, उन लोग का जो भी ऑफिशियल्स जो भी प्लेयर्स थे सभी बहुत फ्रेंडली लेके हम मुझे वेलकम किया, तो मैं कभी भी ऐसा नहीं लगा कि नया टीम में जा रहा हूँ कुछ भी, तो वो एक बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था, आई होप कि नेक्स्ट ईयर भी है, ये ईयर है मेरा मतलब ये ईयर नेक्स्ट ईयर है, तो आई होप कि मैं और ज्यादा अचीव कर सकता हूँ इस साल उन लोगों के साथ। I'm sure you will, Sarthak. In fact, you've just answered Nihar Seven's question, who wanted to know about your experience of playing for Mumbai City FC and under George Costa. But आपने players की बात की, तो I'm going to play around with you, which is called Tiki Taka, where I'm going to give you some clues and you have to guess some of the players that I'm looking for. Okay? So the Okay. first clue is, I was the only Mumbai City FC player to play every minute of the campaign in ISL 2019-20. मतलब जो सीजन सिक्स था उसका, अमरिंदर वाह भाई क्या बात, शुरुआत ऐसी है तो मतलब अंजाम क्या होगा, दिस इज व्हाट वी नीडेड, वेल डन अमरिंदर सिंह, योर या कैप्टन अलोंग विद पाउलो मशाडो, अमरिंदर सिंह के यस साथ कैसा यस इंटरेक्शन है सार्थक, हाउ इज योर रिलेशनशिप विद हिम, वो आपको क्या एडवाइस देते हैं? अमरिंदर भाई ऑब्वियसली उनका बहुत एक्सपीरियंस है, आईएसएल में बहुत साल से खेल रहे हैं और मेरे से सीनियर है और बहुत फ्रेंडली है, मैं नहीं बोलूंगा वो सीनियर जैसा मेरे साथ मतलब मेरे साथ वो करते हैं, हाँ लेकिन हमेशा फ्रेंडली है, ग्राउंड में हमेशा पुश करते हैं पाजी, और हम लोग का डीजे है ऑब्वियसली वन एंड ओनली डीजे ऑफ आवर टीम पाजी, और पाजी को म्यूजिक बहुत पसंद है और हमेशा पाजी होंगे तो म्यूजिक चलता ही रहेगा एकदम, कोई एक ऐसी आदत अमरिंदर सिंह की विच यू रियली हाँ एडमायर और वन थिंग दैट यू विश ही डिड नॉट हैव? पाजी का एडमायर वही पाजी को मुझे लगता है ग्राउंड में बहुत पुश करते हैं, बहुत एग्रेसिव ओके है, हारना नहीं चाहते और वो सबको मोटिवेट करता है, वो मुझे बहुत पसंद है, ओके दैट्स और वन, पाजी को ना हो ये तो टफ क्वेश्चन है, पाजी गाली देगा अगर बोलेगा पाजी के गाने, पंजाबी सॉन्ग, एनीथिंग दैट यू हाँ, डोंट नहीं दैट यू डोंट लाइक, नो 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 आई लाइक पंजाबी सॉन्ग, मुझे मैं भी सुनता हूँ हाउ या यू, हाँ
अभी लगता है तो सभी सुनते हैं, और अभी तो पाजी के साथ रह रहे के मुझे भी सब गाना याद आ गया, पाजी का जो भी रियली? गाना, मतलब ऐसे ही पंजाबी मुझे आता है थोड़ा थोड़ा, क्योंकि अंडर 19 में मेरा भी बहुत दोस्त थे जो पंजाबी थे, साजिद अर्श, तो बहुत सारे, तो हाँ हाँ तो पाजी का ऐसा आदत जो ना हो, ऐसा तो कुछ है नहीं पाजी का। कैप्टन है, चलो छोड़ देते हैं उनको, विल गो टू द हाँ नहीं नेक्स्ट वन. नहीं बोलना नहीं चाहिए, कैंसिल कैंसिल, ये क्वेश्चन नहीं, अच्छा बताया। गुड वन, गुड वन. द नेक्स्ट क्लू इज आई हैव द रिकॉर्ड. नहीं, ये तो बहुत इजी हो जाएगा आपको. आई स्कोर मुंबई सिटी एफसी ओनली गोल फ्रॉम अ डायरेक्ट फ्री किक इन द रीसेंट सीजन इन ISL 2019-20. डायरेक्ट फ्री किक एक ही था, ऑलो मचा दो या जमशेदपुर। मतलब मेरा लैपटॉप दिख रहा है क्या आपको? दिस इज टू इजी फॉर यू. आई शुड हैव गिवन यू अ मोर डिफिकल्ट वन, बट पाओलो मशाडो. यू स्पीक ऑफ अमरिंदर सिंह, पाओलो मशाडो से जब भी मेरी मुलाकात हुई है, व्हेन एवर आई हैव मेट हिम, ही इज सो फुल ऑफ लाइफ, ही इज द या प्रैंकस्टर इन द ही ड्रेसिंग रूम इज ऑफ ऑलवेज फुल ऑफ इलास्टिक लाइफ, ही इज ऑलवेज लाइक एनर्जाइजिंग, वो हमेशा जो भी आसपास रहेगा उस सबको मतलब ऑन टोज रखते हैं, ऑन टोज हमेशा ऑन टोज में रखता है वो, मतलब सॉन्ग ही लव टू डांस, ही ऑलवेज डांसेस अराउंड, और ही इज ऑलवेज हैप्पी, वेरी हैप्पी, मैं उसको कभी सैड नहीं देखा, इंजरी हो जो भी हो, ही इज ऑलवेज मोटिवेटेड, ही इज ऑलवेज हैप्पी, और एक्सपीरियंस बहुत है बाहर खेलने का, और वो मोटिवेट करते रहते हैं सबको आसपास जो भी है, और वो आई लाइक हिम, आई वेरी लाइक हिम एज ए प्लेयर, इज वेरी लाइक वेरी गुड प्लेयर एंड वेरी गुड एज ए कैप्टन ऑल्सो, ही टेक द होल टीम एंड गो, या ही इज ए लीडर आई गेस। आई होप इज मेकिंग अ क्विक रिकवरी फ्रॉम सर्जरी एज वेल. आई कीप वॉचिंग हिम द इंस्टाग्राम फीड और मुझे लग रहा है कि पाओलो विल बी बैक स्ट्रॉन्गर एंड फिटर देन एवर बिफोर. सो वी विश हिम ऑल या द आई बेस्ट. गेस ओके, सो, या आई होप ही माय कम्स नेक्स्ट. बैक एंड या एग्जैक्टली. माय स्ट्रॉन्गर। नेक्स्ट क्लू टू यू इज, थोड़ा मुश्किल करते हैं इसको, जरा देखता हूँ. ओके मेरे पास चार क्लू है. आई टू फाइंड द टफेस्ट इज बिकॉज यू आर 2-0 अप अगेंस्ट मी राइट नाउ. I ओके made my I-League debut exactly a year and 4 days later with the same team that you made it with. मी So this guy, he made ओके his I-League debut हाँ exactly a year and 4 days later after you for the same team. आई लीग डेब्यू, थोड़ा सा मतलब क्लू मिलेगा, मतलब कौन सा ही इज प्लेइंग फॉर नाउ, I'll give you a second clue. ओके I'll give you a second clue. ओके If anybody watching this wants to guess as well, please feel free. So we're talking about a ओके player who made his I-League. Oh, breathe, MCFC are on the money. Are on the money. Okay. I was part of the Maharashtra team for Santosh Trophy 2016. हाँ रेनियर, मोहन Rainier. बगानी, या रेनियर Yeah. See. फर्नांडिस, मोहन I thought बगानी, you'd be able to guess it. I think Rainier should be upset. I think he should bar you from coming to Rainier TV from now on. Whenever that आई एम ऑल्सो, आई शुड हैव थॉट दैट मोहन बगान ओनली टीम, आई हैव ओनली प्लेड फॉर मोहन बगान इन द आई लीग। Rainier, why is he such a big character in that dressing room? थोड़ा Rainier के बारे में मुझे ही बताइए. वो जोकर है टीम का, हमेशा फुल ऑफ लाइफ, मजाक करता रहता है, सीरियस कभी होता नहीं, सबके मतलब सबको सबका मजाक उड़ाना, पीछे लगना, ये करना वो करना, ये मतलब उसका मतलब आदत है, और अच्छा लगता है टीम में। रेनर दिख रहे क्या, रेनर Yeah, है I think I'm हमें posting you guys. I'm sending it right to जो you. भी है वो बहुत फनी कैरेक्टर है, और लड़का बहुत अच्छा है, मुझे मतलब ऐसा अच्छा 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 लगता है कोई टीम में ऐसा होता है जो हमेशा आपको मतलब सिचुएशन कोई भी हो, मैच मैच के बाद जो भी हो, भी हारना जीतना तो लगा ही रहता है, लेकिन हमेशा Yeah. ये मोटिवेटेड रहते हो आप, तो हमेशा जब आप प्रैक्टिस के लिए जाओगे ऐसा मतलब पाओलो, रेनियर, केविन, मैं केविन बोलूंगा, वो भी इज ए जोकर ऑल्सो, ऑलवेज लाफ अराउंड, जोक्स अराउंड ऑलवेज, तो वही तो अच्छा लगता है, तो आप फ्रेश फील करते हो, माइंड आपका फ्रेश रहता है, और अगले दिन जब आप प्रैक्टिस में फिर जाओगे तो यू गिव यू 100% एवरी डे, तो
रेनेयर से, रेनेयर को भी मैं जानता हूँ, वो मेरे साथ था मोहन बागान में भी, तभी फर्स्ट ईयर था उसका, थोड़ा चुपचाप रहता था क्योंकि महाराष्ट्र से थोड़ा बाहर आया था। नेक्स्ट सेकेंड ईयर फिर अपने रंग में आ गया थोड़ा, फिर मुंबई आ गया तो बा उसका जगह हो गया अभी तो Brother, see ऑन how प्ले कर life दे। changes very quickly. How life changes very quickly. Back in the day, he was in your town and starting his football journey. Now you're in his town, so you got to be careful what you say about Radio. But I wanted to know. I wanted to know, Sarthak, if there's one, if there's one thing nobody knows about Rainier, what would that be? कोई ऐसी चीज जो कोई नहीं जानता, because he's so outgoing, he's so out there on his Instagram and everything. This is your chance. ये उसका मतलब ऐसा तो कुछ नहीं है उसका, वो हमेशा, लेकिन वो उसको वो सीरियस होता है कभी कभी, मतलब वो ओके सैड भी रहता है, मैं देखा है उसको, लेकिन वो किसी को समझ नहीं देता है कि वो सैड है। वो बाहर से उसको वो मतलब पोर्ट्रे करता है कि मैं, हाँ मैं खुश हूँ बहुत, लेकिन आई नो उसका मतलब लास्ट में उसका कोई था, मतलब फैमिली में तो जो आंटी, आई गेस उसका आंटी था, तो उसको लास्ट में बहुत उसको जाना पड़ा था हॉस्पिटल, ये वो, लेकिन वो हमेशा, मैं उसको कभी नहीं देखा, वो प्रिटेंड अच्छा करता है मुझे लगता है, एंड लड़कियों के मामले में ही इज वेरी स्मार्ट। Oh really? right, the other girls watching this, watch out for this man called Rainier He Fernandez. is already famous, I guess. I'm sure he is. I'm sure. Among the girls, it's very good. Okay, so we'll change the flavor a little bit, and I'll give you one more clue, and you have to guess the player. Okay, so I've already given you one hint by changing the flavor. I'm the only player in Hero ISL history to score, assist, and also score an own goal in the same game. Score, assist, and is from Rainier is our laughing. team. Rainier, you can also guess if you want. He's from our team. He is from your team. He This scored a season? goal, he's given an assist, and he's also Okay. scored. And now you're asking me for another clue. So if you want one, you have to ask. Another clue. So अभी तो इजी हो जाएगा लग रहा। this was a season before, a season ago. So 2018-19. And this happened at the Marina Arena. For him. 19 Marina, You know Marina Arena well. You won a Hero of the Match award yeah, but there. I think first time in 3 years. I'll come to that in a second, but you have to guess my player first. Come on. And remember, my first clue was we're changing the flavor. Very different from Rainier Fernandez, this guy. Very Somebody different, guessed it probably. right, Mahito. Well done, buddy. Goyan. It's not Goyan. The Veds has got it right as well. Rainier has guessed it now. Come on. Wow, I have to look at it. Wait. चलो चीटिंग कर लो, थोड़ी बहुत अलाउड है, अभी पापा नहीं देख रहे ओके हैं यार। गणेश, वेल डन बड़ी। स्वेन ह्यूमन, वेल डन। ओके बॉर्जेस। यस, रोलेट बोर्जेस, आफ्टर अ क्रैकिंग स्टार्ट टू दिस राउंड बाय सार्थक गुलोई इन द फर्स्ट ये क्लू थोड़ा थोड़ा राउंड। थोड़ा टाइम लगा, ये थोड़ा टफ हो गया था मेरे कोई लिए। बात नहीं। एंड मुंबई सिटी एफसी, आई लव दैट। व्हाई आर पीपल मिस स्पेलिंग द टैंक? दैट्स एग्जैक्टली हु रोलेट बोर्जेस इज। व्हाट अ रेनियर फैंटास्टिक बॉर्जेस। प्लेयर। व्हाट मेक्स रोलेट बोर्जेस such a force for Mumbai City FC and also Sarthak national team kit? What have you noticed about him? He like Borges bhai, matlab he runs a lot, he takes like responsibility in the midfield, he's very good with the ball, with the passing, he's strong, he's very strong actually, and he's always serious at the ground, he's very like quiet outside the ground, he talks very less, but जब ग्राउंड के अंदर होता है, ही इज डिफरेंट, समथिंग डिफरेंट, इज लाइक ऑलवेज, या ऑलवेज सीरियस, इज ऑलवेज फोकस्ड, इज अ वेरी गुड प्लेयर, या इज अ वेरी गुड प्लेयर, लाइक ही रन्स अ लॉट, ही लाइक बॉक्स टू बॉक्स मिडफील्डर यू कैन से, ही That's right. डिफेंड्स, ही जॉइंस द अटैक, गो फॉर द रिबाउंड्स, अगेन ही कम्स बैक, ही नेवर लाइक
वो कभी ऐसा नहीं बोलते कि हाँ तू नहीं कर रहा है, इफ यू डोंट डू ही विल डू योर जॉब वाह एंड ही जस्ट कीप क्वाइट। ग्राउंड में भी वो चुपचाप रहता है ज्यादा, मतलब कुछ ज्यादा नहीं हो गया तो वो कभी रिएक्ट नहीं करता है, कभी कभी करता है, गुस्सा होता है किसी किसी के ऊपर, तू ये नहीं किया, तू क्यों नहीं किया, लेकिन हमेशा वो बहुत हार्ड वर्किंग है, काम करता है, दूसरे के जॉब भी बहुत अच्छे से करते हैं, मुझे भी बहुत हेल्प किया, कभी भी मैं ओवरलैप में गया फिर मुझे बैकअप किया मिडफील्ड से आके, तो वही हमेशा हर हर जगह पे सेंटर बैक को प्रोटेक्ट करना, सेंटर बैक के सामने डिफेंड करना, तो दैट मेक्स सेंटर बैक्स जॉब इजी आई गेस। Yeah, fabulous player indeed. But that's why I said a totally different flavor to what Rene gives you. Shravan Rooney Nair is asking, Anand, can you ask him what his favorite EPL team is? Is that Manchester City? Did you tell me? Manchester City is your favorite team? Or the team? I like no like I like my how Manchester City plays now, Okay. and they are our partner, but from childhood, I'm sorry City guys, but I from childhood I have supported United, Manchester All United, right. Okay. yeah, but now I'm watching when Pep Guardiola came in, I love the way he plays. And I Great. love the way Man City is playing right now, and obviously Man United. कोई बात नहीं, घर की बात है. मैनचेस्टर, यू वर क्लोज, सो दैट्स ओके. दैट Yeah, वी कैन टॉक all अबाउट from मैनचेस्टर. Manchester, all from Manchester, so no hard feelings. नो हार्ड फीलिंग्स एट ऑल. ओके, दैट वाज अ गुड राउंड. यू स्टार्टेड रियली वेल. बट मच लाइक मुंबई सीजन, थोड़ा सा एंड में प्रॉब्लम हुआ. सो होपफुली यू कैन मेक अप बाय आंसरिंग सम ऑफ द फैन क्वेश्चंस दैट केम इन माय राउंड व्हिच इज कॉल्ड वन टच लेट्स फुटबॉल. ओके, वेयर यू हैव टू ओके बी एज क्विक एज पॉसिबल एंड द क्वेश्चंस आर फ्रॉम फैंस ऑफ कोर्स. द फर्स्ट वन इज फ्रॉम ऋतिक चौहान, ऋतिक डॉट चौहान, हु सेज, हु डू यू थिंक इज द बेस्ट स्ट्राइकर इंटरनेशनली एंड इन द आईएसएल? इंटरनेशनल एंड आईएसएल, ओके आईएसएल आई विल गो फॉर बाय द परफॉर्मेंस टिल नाउ इट विल बी कोरो एंड ओके, कोरो. या एंड इंटर या इंटरनेशनली आई लव हाउ I'll say लेवांडोस्की लेवेंडर, ओ मैन, व्हाट एन इनक्रेडिबल फॉर्म इज इन वंस अगेन. आई थिंक आई हैव लॉस्ट सार्थक देयर. वेट, कोलकाता इज हैविंग सम इलेक्ट्रिसिटी इश्यूज, सो होपफुली इट्स नॉट दैट अगेन. Yeah, I locked you there for a second, Sarthak. Just hold on. If you guys can hear me, just give me a wave. I hope it's not my connection. Yeah, Sarthak, I'm just waiting for your video to come back. Yeah, now you're back. Now you're back. Okay. Sorry, network problem, I guess. No worries. No worries at all. Yeah, thank you. Okay, so Poro and Lewandowski you chose. The next question is from Yeah. rd.raj_dubey, who Okay. wanted to know, where do you see yourself in the next 5 years? Playing for national team regularly. Yeah. That's what Amen. that's I mean. I hope so. That comes Yeah, true, that's that dream comes true for me. I'm sure that'll make your father the happiest in Kolkata. Yeah, And obviously. I know that story. When you got your first national team call up, you went and gave your jersey after the SAFF Cup to your father, and he smiled a little bit. Yeah. So I'm sure you'll have a lot more national team jerseys to give to him in the future as well. Yeah. वो देखा था मुझे, अभी मैं नहीं, मतलब मेरे पापा कभी दिखाते नहीं है, मतलब ना इमोशनल, मतलब इमोशन दिखाते नहीं है मेरे सामने कभी भी कि हाँ खुश है, लेकिन मुझे समझ में आता है वो खुश है मैं खेलता हूँ, वो पीछे फिर मम्मी मुझे बताती है फिर पापा ने ये किया ये करता है, हाँ जैसी मैं जैसी दिया वो देखा, बहुत मतलब खुश हुआ, फर्स्ट अंडर 16 था तभी तो मैं देखा अच्छे से देखा, फिर तो अच्छा लगा कि क्योंकि पापा हमेशा ही, अभी पहले बोलते नहीं थे, पहले तो अभी डांटते रहते थे पुश करते रहते थे ये करो वो करो, तभी समझ में नहीं आता था मुझे भी कि क्यों पापा, यार पापा हमेशा ये डांटते रहते, अच्छा नहीं है ये बुरा है पापा इतना क्यों मारते रहते हैं, लेकिन अभी समझ में आता है कि मैं जब इतना कुछ अभी जो भी हूँ जिधर भी हूँ तो उनका वो अभी डांटना या
मारना, वो अभी समझ में आता है वो क्यों करते थे। वो हमेशा अभी बोलते थे, कुछ दिन पहले ही बात कर रहे थे कि हाँ मतलब कि मैं जो नहीं कर सका अचीव एज ए फुटबॉलर, मेरा भी ड्रीम था कि खेलूं मैं, तो वो तू कर रहे अभी, वही मेरा एक था कि मैं इसलिए तुझे पुश किया, मतलब अभी भी करूंगा, किया नहीं, अब मैं मतलब करता रहूंगा हमेशा ही, तो वही खुश More power to you खुश हूँ। and your father as well, Sarthak. Because a friend of mine told me that if your father nods, he probably wants to smile. If he's smiling, he probably wants to say well done. If he said well done, you're probably doing a brilliant job. So I'm sure that's exactly what he'll be saying to you not too long away from now. Okay, Razin Mohammed has a question for you. Your favorite player of all time? International, Yeah, international and also in the ISL. Let's pick one in the ISL. okay, ISL. My favorite player in ISL. You said favorite striker is Porro, so favorite player would be. Yeah, favorite. I think best player as a midfielder, I guess Borja Fernandes. He played for Kolkata. Yeah, top player, two-time winner. Yeah, 2 time winner. He played very good. I liked him how he played. Ek minute, are you planning to move to midfield now? Because Nah, you ideally Porro. Okay, I'm just I'm happy saving the good. Right back, center back, perfect. Okay, but your favorite player of all time? Somebody wanted to ask in the chat as well. I saw that question. World football? Overall, yeah, world football. Okay. As a defender, I like John Terry very much. Center back. And as a defender, in football in India, I looked up to Mahesh Gavale and Deepak Bhai. Mandal. Deepak Mondal and Mahesh Gavale. I liked how they play. Yeah. And महेश भाई बहुत हेल्प भी किया है मुझे। मैं जब एकेडमी था, पता नहीं महेश भाई है अभी तो कोच है महेश भाई, लेकिन तभी कभी भी मिलते थे। उसका भी आई गेस उनका भी इंजरी था तभी। महेश भाई डेम्पो में थे, लास्ट लास्ट ईयर था उनका, वो खेल रहे थे उधर, तो उनका इंजरी थे, तो वो AIFF ट्रेनिंग सेंटर था फतोदा में, तो तभी उधर मैं भी जिम करने जाता था सुबह, तो वो भी जिम करने आते थे। तभी वो फिर बात करते करते बहुत क्लोज थे तभी। एज ए प्लेयर ऑलवेज मैं उनको देख के बड़ा हुआ, नेशनल टीम में खेलते हुए महेश भाई, तो वो मेरे सामने थे और मैं नेशनल टीम ऐसा जूनियर टीम में था, वो मेरे लिए बहुत बड़े बात था कि हाँ उनको मैं देख रहा हूँ, उनके साथ जिम कर रहा हूँ। और फिर बाद में अंडर 19 में थोड़ा मतलब एकेडमी के टाइम में तभी थोड़ा मैं थोड़ा खराब टाइम चल रहा था, लेकिन महेश भाई ने तभी बोला कि ये कर, ये ऐसा था ऐसा कर एज ए डिफेंडर सेंटर बैक ये करो, तो वो हेल्प किया था मुझे बहुत मोटिवेट करने में। तभी मैं थोड़ा डाउन था तो Yeah, a lot of people talk about Baichung, Renedy, Climax, Lawrence and all, but Mahesh Gavale has been an unsung hero for Indian football and I'm glad he's had a part to play the way you've shaped up as a footballer, Sarthak. Top, yes, top man, and top player. yes, I'll he's move very to humble, another top player. Sorry? he's very humble, He's very humble. yeah, So is he's Deepak very Mandal. humble. Yeah, Deepak bhai also. Okay, next question from Jay Solanki. Describe Amrinder Singh in one word. I think you've described him in many sentences, but चलो एक Yeah. वर्ड ट्राई करते Paji super. हैं। Okay, that's two words actually, but I'll say super. Yeah, super. Jayesh has another question. Your favorite match that you played in your football career against Chennai when you won Hero of the Match? Favorite match? In your entire career? Entire career, yeah, that will be the one that I won Hero of the Match. And I guess another match against Goa. Against Goa Against at Molecule. yeah, against Goa, we lost the match. But for me, I guess I played like good. But as a team, we couldn't win the match. But that Yeah. was a sad part. But that was a happy moment for me that I scored the goal. First time for the Mumbai City. Yeah. So, as a defender, I Somebody, was. sorry, somebody's just asked a question. I found it very interesting. Sausage Singer, by the way, what a name. If Who? you ever had a chance to play against Chhetri or Lewandowski, who would you play against, Arthur?
आई प्लेड मेनी टाइम्स अगेंस्ट छेत्री भाई एंड वो मुझे बहुत ट्रबल किया लाइक ओके तो आई चूज छेत्री भाई ओनली बिकॉज JT Mumbai City FC did the double over Bengaluru FC, so that should not be too much of a the problem for you. first 2 years when I was in Pune City, it was like whenever I played against Chhatri Bhai, he's very smart. Chhatri Bhai is very smart, and he plays with the mind. Many times he's very smart. So you have to think, you have to really think how you play against him. When he plays against you as a winger or striker, you have to always be super concentrated. Any Some advice moment. that he's given you, Sarthak? Any advice that he's given you that you remember? मैं जब भी अच्छा खेलता हूँ वो मैच के बाद बोलते हैं इस बार भी मुझे याद है थोड़ा मैं जीता हूँ अच्छा खेला पहले तो बोलते नहीं है मैच के अंदर लेकिन नेशनल टीम में जब भी होता हूँ तो वो बहुत सपोर्ट करते हैं मुझे कैसे खेलना है या और जो सबसे ज्यादा पार्ट सबसे बड़ा पार्ट उन्होंने बोला जो न्यूट्रिशन स्पोर्ट्स न्यूट्रिशन जो वो भी फॉलो करते हैं मुझे पता है और उन्होंने इतना डांटा तो उनकी वो डांट की वजह से मैं ये अभी जो भी है मैं जो फिटनेस जो भी मैं अभी लेता हूँ खाता हूँ तो वो थोड़ा सब मैं उनके लिए बोलूंगा वो लोग उन्होंने बहुत डांटा नेशनल गेम में और सब कोई डांटते रहते हैं ये मत खाना वो मत खाना वो नहीं कुछ लिया ओके थोड़ा हाँ थोड़ा ये वो रख गया तो नो फ्राइड नो फ्राइड राइस नो चिली चिकन फॉर यू एंड सर्टनली नो अशोक का वड़ा पाव इन मुंबई. अभी तो मैं छोड़ दिया वो एक टाइम मैं खाया था लेकिन फिर तो नो हो गया बहुत बहुत दिन हो गया मैं वो फ्राइड राइस ये तो छोड़ ही दो फास्ट फूड मैं बंगाल का इतना फेमस स्वीट भी नहीं खाता मैं रसगुल्ला नहीं खाया मैं सोचो My God, this is becoming the terror of Sunil Chhetri now, as far as nutrition is concerned. But nonetheless, he's benefiting from it and he's passing it on to you नहीं guys. वो हाँ वही वो मुझे बेनिफिट हुआ है और उसमें उनका बहुत बड़ा पार्ट है तो वो हम लोग के अच्छे के लिए बोलते हैं अभी समझ में आया पहले तो बोलते थे लेकिन अभी जब मैंने वो फॉलो करना स्टार्ट किया मुझे पता चला कितना वो हम लोगों के लिए इफेक्टिव है तो और गेम में तो वो बोलते ही रहते हैं प्रैक्टिस में कि कैसे ये करो ये छोटा चीज कैसे करना है छोटा Yeah. छोटा इंस्ट्रक्शन छोटा छोटा एडवाइस कैसे करना है वो Top man Sunil Chhetri. I don't usually say this, but former Mumbai City FC player Sunil Chhetri as well. Let's यस not forget यस that. छत्री भाई So, इज अ लेजेंड okay. ऑफ इंडियन फुटबॉल That he is. Apart from all the things, also, I said former Mumbai City FC player, also, apart from everything else that he's achieved in the game. Okay, I'll ask a question that A5 Rin underscore Mohammed. Underscore 096 and Jayesh Solanki asked, describe West Coast Brigade in one word. You can choose longer sentences if you want to know about Mumbai fans. Your thoughts? they're energetic in one word and in a long word they're very supportive they no matter what the result is we're winning we're losing they're always behind us they comes for every game like that is like Mumbai is now growing I hope football के मामले में और थोड़ा और ज्यादा होगा अभी अभी हो रहा है मुंबई और वेस्ट कोस्ट ब्रिगेड मुंबई सिटी के हमेशा जब फर्स्ट से वो लोग पीछे हैं सपोर्टिव रहे और मैं भी लास्ट ईयर वो लोग Go हेलो back. Yeah, I can hear you. सो वो बहुत सपोर्टिव रहे और आई होप कि वो लोग ऐसे ही हमेशा सपोर्टिव रहेंगे और एज ए मुंबई सिटी एफ सी प्लेयर मैं हमेशा जब भी ग्राउंड में होऊंगा मैं मेरा 100-200% दूंगा उन लोगों के लिए और उन लोग का आई होप वो लोग इतना तो डिजर्व करते हैं कि हम लोग
वो लोग हम हर मैच के लिए आते हैं, हम लोग को सपोर्ट करते हैं। उन लोग क्या, बस एक हम लोग अच्छा खेले, वही वो लोग बस एक्सपेक्ट करते हैं हम लोगों से, एक अच्छा गेम, अच्छा फुटबॉल, उसमें वो लोग खुश होते हैं। तो ये हम लोग का भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम लोग जब भी मतलब ग्राउंड में उतरे तो वो उनको दे वो हैप्पीनेस। Certainly. There been some comments about CFG as well. So there was a question from being हाँ on UNHALKAR Sagar. I don't know how to pronounce it, so I'm just spelling it out. What do you expect from City Football Group as a new stakeholder of our club? I am very excited to be a part of this team. And अभी CFG आए तो आई होप कि और ज्यादा हम लोग को मतलब मुंबई फुटबॉल के लिए वो लोग बहुत कुछ लॉन्ग टर्म में वो लोग सोच के ये मतलब मुंबई सिटी को टेक ओवर किया है। वो लोग आई होप वो लोग देखते हैं कि मुंबई में हम लोग क्या कितना कुछ कर सकते हैं, पोटेंशियल देख के जो वो लोग ने ये डिसीजन लिया है। तो आई होप कि ये मुंबई फुटबॉल के लिए और इंडियन फुटबॉल के लिए भी बहुत ज्यादा इफेक्टिव होगा। और जैसे कि देख सकते हैं कि वो लोग हम लोगों से पहले जितना भी टीम्स मतलब ओनरशिप लिया है 7 टीम का, हम लोग चेंजेस देख सकते हैं, क्या क्या चेंजेस देखते हैं, डेवलपमेंट कितना डेवलपमेंट हुआ है। सिटी को वो लोग जब टेक ओवर किया उसके बाद से सिटी एक अलग ही टीम है, तो मैनचेस्टर सिटी। तो आई होप कि हम लोग मुंबई सिटी अभी वो चेंजेस हम लोग इधर भी देख सकते हैं। और लॉन्ग टर्म में देखे तो आई होप कि वो लोग लॉन्ग टर्म सोच के इधर आए हैं, और एकेडमीज, बेटर फैसिलिटीज, ग्रास रूट लेवल में जो भी वो लोग चेंजेस करना चाहते हैं, आई होप कि ये सब चेंजेस जल्दी देखेंगे हम ठीक लोग, और मुंबई फुटबॉल के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होगा, और मुंबई सिटी एफसी के लिए ऑब्वियसली। है। एक्साइटिंग टाइम्स अहेड एज ब्रीद एमसीएफसी सेड एंड आई कंप्लीटली एको दैट एंड थैंक्स फॉर दैट साथर। ओके आई विल आस्क यू वन मोर फ्रॉम द फैन, अ कपल मोर एक्चुअली। ऋषभ 25 वांट टू नो योर फेवरेट डिफेंडिंग पार्टनर। फेवरेट डिफेंडिंग पार्टनर, यू कैन चूज जॉन टेरी नाउ, सो या यू कैन चूज समबडी एल्स। लाइक मैंने जिसके साथ खेला है भाई, अभी यस मैं जॉन टेरी के साथ तो खेला नहीं है, वो उसको मैं देखा है टीवी में बस। तो जिनके साथ मैं खेला हूँ, फर्स्ट ईयर पुणे में राफा लोपेस गोमेज, राफा हाँ इज अ वेरी गुड, राफा एंड मुंबई दिस ईयर माटो, ऑब्वियसली ही इज वेरी एक्सपीरियंस, ही इज वेरी काम एज अ डिफेंडर, आपको जैसा चाहिए ही इज वेरी काम, वो आपको गाइड करता है बहुत ही ज्यादा, ही नेवर शाउट्स लाइक वाई यू डिड दिस, लाइक ही इज वेरी काम, ही प्लेज ही लाइक गाइड यू एंड दैट्स ऑल। आउटसाइड द ग्राउंड ऑल्सो वो बहुत काम है, अच्छे से बहुत फ्रेंडली है, बहुत अच्छे से बात करता है, ही इज फैमिली। और इंडियन फुटबॉल में तो ऑब्वियसली संदेश भाई, उनके साथ क्या संदेश भाई, आदिल भाई, नेशनल की मैं उनके साथ मैं हमेशा यू चैट विद दीज गाइस, संदेश एंड अमरिंदर, सॉरी संदेश एंड आदिल खान एज वेल, एंड यू नो Do you pick their brains, उनसे आप बात करते हो, एडवाइस लेते हो अबाउट डिफेंडिंग? आदिल भाई के साथ तो कभी कभी बात होता रहता है, संदेश भाई के साथ चैट में इतना बात नहीं होता, लेकिन जब मैं मुंबई में था वो भी कुछ टाइम के लिए मुंबई में थे, जब उनका मतलब लास्ट इंजरी के बाद ऑपरेशन के बाद, तो तभी उनके साथ मैं मिलने गया था, वो हम लोग उधर ही थे, हम लोग इधर रुके हुए थे, तो हमें वो हमेशा मोटिवेट करते रहते, और ही इज वेरी मच एग्रेसिव ऑन द ग्राउंड ऑन द फील्ड बहुत ही ज्यादा, और वो मुझे बहुत ज्यादा पसंद है उनका गेम जो भी है, मतलब बहुत एग्रेसिव है वो, मतलब वो हारना नहीं चाहता कुछ भी हो जाए नो मैटर व्हाट। और उनके साथ मिला मैं, बुरा लगता है कभी भी इतना कभी किसी को भी इंजरी होता है, तो जब मुझे अपॉर्चुनिटी उधर थे तो बोला कि सार्थक तू अच्छा खेल रहा है, ऐसे खेलता रहे, इसको डाउन मत होने देना, तो वो एक अलग ही मोटिवेशन है जब आप अपने सीनियर प्लेयर से ये सुनते हो, तो वो लोग जब अप्रिशिएट करते हैं आपका गेम तो वो एक अलग ही मोटिवेशन है, तो हाँ आप खुश भी होते हो, हाँ अच्छा है मैं और अच्छा करूंगा, तो वही। और ओके डिफेंसिवली वो लोग पॉइंट्स भी देते हैं कभी कभी। या
Okay, last two questions from fans. One is somebody mentioned Roy Krishna right now as well, and somebody also mentioned Murtada Fall and Piri and who you'd like to play with or against. Toughest player that you faced in ISL? I would name two players, Chhetri Bhai and Chante. And Chante, okay. Yeah. Okay, left wing Chante and right back Sarthak Gului. That's a contest, man. I look forward to that. That should be fun. Yeah. He troubled me a lot. Yeah, I know. Both are left wingers, right, in a way, because Chhetri also plays on the wing. So, Maine mera ISL career mein zyada se zyada right back hi khela hai. तो थ्रूआउट दिस 3 इयर्स ये लोग ने मतलब छेत्री भाई और चांते ने बहुत ज्यादा मुझे मतलब बहुत ही ज्यादा तकलीफ दिया है सिखाया है सिखाया है यस रियली सिखाया है तो वो सोचने में मजबूर करता है अभी जब आप नेक्स्ट जब जाते हो कि आपको कैसे खेलना है तभी मतलब मैंने जो जो भी मिस्टेक किया है तो मैं वो याद करता हूँ ये क्या मिस्टेक किया है तो वो ना करूँ फिर से Sure thing. Then somebody mentioned a couple of coaches over there. So keep it rolling. Shlok had a question. If you could play under any coach in the world, all time, who would it be? I'd say Sir Alex Ferguson. Sir Alex. That's a great answer. I hope that answers Shlok's question as well. One last round and one more one touch and that this is a rapid fire, okay? So let's make it as quick as possible. Ranko Popovich or George Costa? George Costa. Okay. Better development with FC Pune City or with Mohan Bagan? Mohan Bagan. Mohan Bagan? You get mature. Steven Constantine or Igor Shymans? Tough question. Ignore. Like, okay, yeah, because I want to like I want to say something ये दोनों ने मेरे मेरा जो करियर है नेशनल ने भी साथ बहुत हेल्प किया है इन्होंने स्टीफन सर ने मुझे वो मौका दिया कि मैं वो U23 के बाद वो सीनियर टीम में जाऊँ वो सीनियर प्लेयर्स के साथ वो एटमोसफियर में और साफ गेम्स जैसा जिधर हम मुझे मौका दिया खेलने के लिए तो वो बहुत ज्यादा हेल्प किया है और इगो सर अभी जो कर रहे हैं वो अभी भी मुझे सपोर्ट किया बहुत ज्यादा मैं जब गया फर्स्ट टाइम कैम्प में बहुत सपोर्ट किया और एज ए डिफेंडर वो भी डिफेंडर थे सेंटर बैक थे इज लाइक ही प्लेड वर्ल्ड कप सो 1990 वर्ल्ड कप वी ऑल नो क्रोएशिया सो सो ही वाज पार्ट ऑफ दैट सो वो भी एक सेंटर बैक थे तो वो मुझे बहुत हेल्प होता है मतलब मुझे नहीं एज ए डिफेंडर सभी को आई गेस तो वो शेयर कर सकते हैं उनका एक्सपीरियंस तो वो अच्छा है सॉरी इंटरव्यू सो यू कांट डिसाइड बेसिकली दैट्स द क्वेश्चन स्टीवन स्टी मैच बेसिकली ओके वी विल गो विद दैट गोल वर्सेस बेंगलुरु और गोल वर्सेस गोवा गोल वर्सेस बेंगलुरु somebody asking Lovera or Havas? Abhi dono ke saath hi maine kiya nahi kiya to I go Lovera. Lovera it is. Okay. Mumbai ka vada pav aur Kolkata ka kathi roll. Kolkata ka rasgulla. Kya baat hai. Great answer. Right back or center back? Center back. Okay. Rainier Fernandez or Roland Borges? Saurabh Das. Saurabh Das. That's your answer. Yes, Saurabh Das. My Is he your best friend of all time in Indian football, Saurabh Das? Yeah. मैं उसको अभी I know him from last 10 years. मैं मतलब 10 years में तभी first जब मैं उसको मिला था local एक academy था इधर HM football academy. हिंदुस्तान मोटर फुटबॉल एकेडमी इधर लोकली खुला था तो उधर मैं उसको पहला मिला था उसके बाद मैं जब मिला उसको U15 मेरे इकबाल हुसैन ट्रॉफी में वो मेरा बंगाल टीम के साथ था तो तभी से उसके साथ बहुत अच्छा रहे वो मेरा रूममेट था तभी भी और लास्ट ईयर भी वो मेरा रूममेट था रूम पार्टनर तो उसके साथ मेरा एक बहुत अच्छा बॉन्डिंग है मैं बहुत कुछ जानता उसके बारे में
सौरभ अभी मारेगा मुझे, अभी मैं सब बोल दिया तो। एक चीज तो बता दो, अब इतना बोला है तो थोड़ा सा और। सौरभ सौरभ रियली आई डोंट नो, ही लव्स टू टैकल, ही लव्स टू टैकल, नो नो मैटर व्हाट, ही लव्स टू टैकल, व्हेन ही टैकल्स ही एंजॉयज दैट। आ भाई ठीक टैकल के, आज तो मैं ग्राउंड में जाके ना ये टैकल करूंगा, सबको मैं वो करूंगा, उसका यही रहता है हमेशा, मैं टैकल करूंगा उसको, इसलिए मैं उसको एक नाम दिया उसका, उसका नाम है, मैं उसको बंगाली में रॉड बोलता हूँ, ही इज लाइक आयरन, ही इज अ मैन ऑफ आयरन, इसलिए या ही इज ए रियली ही इज ए आयरन। मैं तब अंडर 15 से देखता रहूँ भाई, तभी से पुशअप कर रहे, तभी से उसको, मैं रूममेट था उधर, पुशअप अंडर 15 में, मैं तभी इतना वो भी नहीं था जिम करना, वो तभी से पुशअप कर रहा है, मैं उसका भी, भाई तू तो तभी से कर रहा है, तेरा तो होगा ही, हम तो बच्चे हैं तेरे सामने। he's a tackler. So I think maybe Mumbai City FC watching this, you apart from the tank, you've got another name now for Saurabh. Pretty decent season for him as well, minus the last match where he got sent off. Otherwise, you know, it would have been the perfect icing on the cake. But that's how you learn. I think that was like needed. मैं उसको भी वो पॉइंट में, मैं भी होता तो मैं भी शायद वही करता, आप या वो पॉइंट में आप टीम के लिए 1 vs 1 है, गोलकीपर इसके चाहते और आप टीम को बचाना चाहते हो, 0-0 चल रहा है, तो आप भी कोई भी, मैं टीम के लिए आप कुछ भी करोगे, मैं भी करूंगा, एक रेड कट तो चलो कोई नहीं, टीम गोल ना खाए उसके लिए तो मैं कुछ भी करूंगा, रेड कट तो क्या है। So Saurabh Das, if you're listening to this, keep tackling. That's what Keep it, tackling, that's his that's best part. what Okay, last couple, Mutu Sugu or Amin Sharmiti? Yeah, Sugu. Sugu was a lot of fun. As captain, Amrinder Singh or Paulo Machado? Paulo Machado, I'll say. Paulo Machado. I'll pick Paulo. Fantastic. Sarthak, well done. This was pretty rapid, apart from the two questions where you wanted to say something about Igor Timac and Steve Constantine, and of course Saurabh Das, your buddy who started doing push-ups at the age of 15. But I'm so happy to see you, that you've recovered from your knee injury, and that you're Thank you very already much, getting man. ready for the new season with Indian football, and more importantly with Mumbai City FC in the Thank next you very season of much, Euro IPL. I wish you all the best, and before I let you go, a message to all the fans of Mumbai City FC and Indian football watching you today. For Mumbai City fans, I would say keep supporting us, like you always did, West Coast Brigade. And I'd say, like, from the people of Mumbai, it's a very big city. And come watch us in more numbers, support us. And I think Mumbai, after this CFG City Group joined us as a owner, it would be a very bright future for Mumbai football and Indian football. So come watch us and support us, and we'll try our best to make you happy. And Indian football, we have a very tough road ahead. As an Indian football team, we are really growing as a nation, footballing nation. We are really growing, and come for the matches. Come in numbers like you are always doing from the for all the World Cup games, World Cup qualifiers games. हम लोग के पास और हम लोग का और भी मैच के बाकी है, 3 मैच बाकी है, 2 होम 1 अवे. Come watch us, support us, और we'll do everything for our nation like all we always did. Give our best. Thank you, Sarthak. That's the perfect note to end this on. Thank you so much for sweating it out, literally, despite new electricity in Kolkata. It means a lot to me and to the whole IFL team here. Thank you very much, Thank you very much, Sarthak. bye. All Thank you, the very Amit best, Superman Sarthak Goloi. It was a pleasure. bhai. Thank you. Take care, bye. Take care. Stay Cheers. safe. You too. Take care. Yes, bye. Thank you. Oh, what a pleasant young man, Sarthak Baloyi, and a great future as well ahead of him, not just for Mumbai City FC,
but also for Indian football. Can't wait to see him back in action. Not easy to recover from a knee injury like the one he had, but he's bounced back strong. And like I said, waiting for him to get back on the pitch in the new season of Hero ISL and of course in the World Cup qualifiers that India still has to play. Thank you so much for tuning into this coverage of Let's Football Live, guys. It's been a heck of a week, really, with Rohan Sharma, Parth Jindal, Pritham Kotal, and another one from Kolkata in Sarthak Kului. We'll keep them coming as this lockdown continues to extend and we continue to stay at home. You guys do the same. Stay safe, stay healthy, and I'll see you shortly. Bye-bye.